दुनिया जो मर्जी बोले पर मैं ना संगना चौना तू मैनू कदे चुनिया सी हो मेरे सिर ते फर्ज तेरा हर हाल मैं तैनू खुश रखना हुणे ही फर्ज मेरा तेरे ते मरदा रहना मैं तेरे लिए हाजिर जान रहूं बेशक मैं बुढ़ा हो जाना थोड़ा जिया हो जाना हर प्यार तेरे लिए ना हर वक्त जवान रहूं बेशक मैं बुढ़ा हो जाना थोड़ा जिया हर प्यार तेरे लिए ना हर वक्त जवान रहूं ਹਾਜ਼ਰੀ ਸਾਡੀ ਪ੍ਰਵਾਨ ਕਰਿਓ ਕੁਝ ਵੱਧ ਘੱਟ ਬੋਲਿਆ ਹੋਵੇ ਅਣਜਾਣ ਹਾਂ ਅਣਜਾਣ ਬੱਚੇ ਸਮਝ ਕੇ ਮਾਫ਼ ਕਰਨਾ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਫਿਰ ਦਰਬਾਰ 'ਤੇ ਮੇਲੇ ਦੀ ਮੁਬਾਰਕਬਾਦ ਬਾਈ ਬਿੰਦੂ ਨੂੰ ਪਿਆਰ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਮੈਰੀਲੈਂਡ ਸਾਹਿਬ ਜੀਤਾ ਜੱਸਾ ਵੀਰ ਹਾਂਜੀ ਅੱਛਾ ਅਭੀ ਕੀਬੋਰਡ ਬੰਦ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਅਰ ਕੀ ਮੈਂ ਵੈਸੇ ਇੱਥੇ ਇਕੱਲਾ ਕੀਬੋਰਡ ਰਹਿਣ ਦੇ ਬਾਕੀ ਬੰਦ ਕਰ ਲਓ ਸਾਹਿਬ एक बारी ताड़ी मार दो सिद्धू मूसेवाला साहब दे खुल के बड़ी मेहरबानी मुसीबत तो मरदा ते पहिंदी रहिंदी है ओदे बिना तू दुनिया सवाद लैंदी है नाले जे रास्ते ते तू तुरिया ओथे बदनामी हाई रेट नित कंट्रोवर्सी का रेट मिलूगी धर्मा दे नाम ते डबेट मिलूगी सच बोलेगा तम तो सब चन में जे करेगा तरक्की पग हेट मिलूगी भावे औखी हो या करोड़ तेरे ते बोल देने में साले लौन तेरे पर एक गल रखी मेरी याद पुत्रा आ बापू तेरा बड़ा है परौण तेरे दबदानी दुनिया ने वहम पालिया अठ पद छोटिया तू मूसे वालिया जे तारे गीतां विच सच बोलदा आउण वाली पीढ़ी एजुकेट मिलूगी सो लास्ट लाइन जिहड़ी सी कि आने वाली पीढ़ी एजुकेट मिलेगी एजुकेट तदे मिलूगी
जे तुसी सारे पढ़ोगे लिखोगे पढ़ लियो लिख लियो अपने माँ बाप का नाम रोशन करो। जिस माँ बाप का पुत जवानी के बच्चे चलिया जाता वो माँ बाप का दुख पुछे जानी है। वो माँ बाप कदे जिंदगी जीते जी भी इदा होंगे कि मरे एक पुत के बराबर होंगे। इसलिए अपने माँ बाप का ख्याल रख्या करो। सारे सबनों बेनती है कुछ नहीं रख्या जिन्ना मर्जी बोलो। असी किसानी मूवमेंट के भी 750 किसान शहीद करा लिया। आ फिर देख लो संगरूर दे विच उहो ही बंदे आ साढ़े 50-60 हज़ार वोट फिर बीजेपी पाती। एदू वड्डी होर नलायकी साढ़े लिए की हो सकती है। इसलिए बेनती आ थोड़ा जा समझो सारे समझ लो। जे नहीं समझे तो जिदा अगे इन्ने सालों के लुट हो रहे हैं इस तरह लुट हो ही जाना। आप सो सारे पढ़ो लिखो जो तुम पढ़ गए फिर थोड़ा पता लग जाएगा थोड़ी वोट का मुल की है। इसलिए शुक्रिया मेहरबानी शहीदी पाग है जेडे उन्होंने आके नहीं तकना मेरे इस देश के दे लोगों आजादी सामभ के रखना आजादी सामभ के रखना।